वह इंसान जो हम लोगों को ज़िंदगी देते हैं, आज खुद अपनी ज़िंदगी जीने के लिए तरस रहे हैं। पंजाब में ऐसी तबाही आ गई है, मानो आज तक ऐसी तबाही देखी नहीं गई है। पंजाब में लगभग 11,000 से ज़्यादा परिवार बाढ़ की चपेट में आ गए हैं। वहाँ के खेत, घर सब बाढ़ में डूब रहे हैं। देखिए कैसे किसान अपने बाढ़ को बचाने के लिए तरस रहे हैं। जानवर, गाय, भैंस सब बाढ़ में डूब रहे हैं। देखिए पूरा का पूरा बाढ़ में डूब गया है, पानी ही पानी। ये आप बच्चा भैंस को उठा रहा है कि बच जाए। सब जगह सब पानी। देखिए पेड़ पुल के नीचे से कितने तेज़ी से जा रहा है, कितनी तेज़ बाढ़ आई है। पंजाब की हालत बहुत ही बुरी हो गई है। भगवान पंजाब को बचा लीजिए।